न मन की खेद, मिटे न मन की खेद, वेद्य चिकित्सा जाने, पूरा करे निदान दवा पाकर ठिकाने। मन मुख कर कर ज्ञान, बहुत सारे ज्ञारीता, राम बख्श कतक है, गुरु संग पढ़ ले गीता। आओ मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई, करो जी सफाई। मेरी कौन सुने जी आवाज आप बिन साई। करो जी सफाई, मेरी कौन सुने आवाज आपकी आई। करो जी सफाई, मेरी कौन सुने आवाज आपकी आई। अनंत जन्म के दोष कटेला नहीं, कटेला नहीं। मेरी कौन सुने, मेरी अर्ज सुनो भगवान शरण में आई। दोष कटेला नहीं, कटेला नहीं। मेरी अर्ज सुनो भगवान शरण में आई। मेरे दोनों कर्मा को सफाई, करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आप बिन साई। मेरी कौन सुने आवाज आप
संसार के माय सार नहीं पाई, सार नहीं पाई। मैं देख लिया सब हाल जाल फैलाई। इस संसार के माय सार न पाई, पाई। मैं देख लिया सब हाल जाल फैलाई। मैं देख लिया सब हाल जाल फैलाई। दोनों कर्मा को करोगी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आपकी सुनाई। अनंत जन्म के दोष कटे, मात पिता सब मतलब के यार जगत के माई। ये मात पिता परिवार बहन और भाई। सब मतलब का यार जगत के माई, जगत के माई। ये माता पिता परिवार बहन और भाई। आ मेरे दोनों कर्मा को, दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आपकी सुनाई। मेरे दोनों कर्मा को, दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई। करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आपकी सुनाई। हाँ मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई। करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आपकी सुनाई। हाँ मेरी नैया पड़ी मझधार बियोड़ी जाई। हो आप बड़ा भगवान के वटिया साई। नैया पड़ी मझधार बियोड़ी जाई, बियोड़ी जाई।
सफाई हो आप बता भगवान के बटिया साईं। मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आपकी साईं। की अर्जी आप सुनो रघुराई। कर दीजो जी पहले पार पकड़ कर बाई। अर्जी आप सुनो जी रघुराई, सुनो जी रघुराई। कर दीजो पहले पार पकड़ कर पाई। हाँ मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आपकी साईं। मेरे दोनों कर्मा को दूर करो जी सफाई। मेरी कौन सुने आवाज आपकी साईं। सतगुरु दीन दयाल की, माता पिता गुरुदेव की, भक्त और भगवान की।